दोस्तों, ये है पाकिस्तान की सुपरफास्ट ट्रेन गाजी और ये है इंडिया की वंदे भारत ट्रेन। पाकिस्तान वाले कहते हैं हमारे देश की ट्रेन सबसे तेज है, तभी इंडिया वाले मुस्कुराते हुए कहते हैं ये ट्रेन है मेरे देश की शान। अब दोनों ट्रेन में रेस कराई जाती है। विनर वोटिंग से डिसाइड होगा। पाकिस्तान वाले कमेंट करेंगे और इंडिया को सपोर्ट करने वाले लाइक सब्सक्राइब करेंगे।